अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको क्रीमी कॉफ़ी बनाना सिखाऊंगी। इसके लिए आप ले लीजिए, कप ले लीजिए और उसमें मैं 2 कप्स कॉफ़ी बना रही हूँ। तो मैंने तकरीबन 2 टीस्पून्स के करीब जो है मैंने शुगर ले ली है। ठीक है। और इसके अलावा कोई भी ब्रांड की आप कॉफ़ी ले लीजिए। मैंने तकरीबन 2 टीस्पून्स के करीब मैंने इसमें कॉफ़ी ऐड कर दी है। ठीक है, 2 टीस्पून्स के करीब इसमें कॉफ़ी डालें और अब मैं इसमें फ्यू ड्रॉप्स ऑफ वाटर डालूंगी और इसको बीट करूंगी। ठीक है, इतना आपने बीट करना है इसको कि इसका जो कलर पहले डार्क होगा और फिर ये यमी सा क्रीमी सा टेक्सचर इसका बन जाएगा। तब तक मैंने इसको बीट करते रहना है। ठीक है, फोक की मदद से अगर आप बीट करेंगे तो वो ज़्यादा बेस्ट होगा। ठीक है, अभी मैं इसमें फ्यू ड्रॉप्स ऑफ वाटर डाल देती हूँ। ये देखें, ये मैंने अभी बहुत थोड़ा सा इसको बीट करना स्टार्ट किया है और इसका कलर थोड़ा सा जो है वो चेंज होना स्टार्ट हो गया है। ठीक है, तो जब इसमें जो चीनी के और इसके जो ज़र्रात हैं ये बिल्कुल मेल्ट हो जाएंगे, पानी मैं इसमें और ऐड नहीं करूँगी। बहुत ही कुछ ड्रॉप्स जो है मैंने इसमें ऐड किए थे। ये देखें, आपको दिखा देती हूँ, कैमरा अगर मेरा फोकस करे इसको। जी, ये देखिए, अभी मैं इसको इतना बीट करूंगी कि ये बिल्कुल क्रीम जो है इसका टेक्सचर क्रीमी हो जाएगा। अच्छा, टाइम के साथ साथ ना यू नीड टू ऐड लिटिल बिट ऑफ वाटर। ठीक है, ताकि इसका जो इसमें जो चीनी शुगर है वो अच्छी तरह से ऐड हो जाए। अभी मैं इसमें फ्यू ड्रॉप्स जो है और वाटर के ऐड करूंगी और इसको बीट करूंगी। ये देखें, आहिस्ता आहिस्ता जो है इसमें मैं पानी ऐड करती जा रही हूँ और इसका टेक्सचर क्रीमी बनता जा रही है। देखिए, थोड़ा सा इसको भी मैं और बीट करूंगी और थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करती जाऊंगी। ये देखें, थोड़ा सा पानी मैंने और इसमें ऐड किया है, लेकिन अभी मैं थोड़ा सा इसको और बीट करूंगी। ये देखें, थोड़ा सा अभी मैं इसको बीट करूंगी और फाइनल रिजल्ट्स आपको मैं दिखाती हूँ कि फाइनल रिजल्ट्स इसके क्या निकल रहे हैं। क्रीमी टेक्सचर, ये देखें, इसके जो फाइनल रिजल्ट हैं वो इस तरह का टेक्सचर इसका आ गया। ठीक है, अब मैं क्या करूंगी, इसको मैं ये देखें दूसरे कप में ऐड करूंगी इसमें से। ये देखें, और इसमें मैं अब ऐड करूंगी। अच्छा, जितना आप कॉफ़ी को अच्छी तरह से बीट करेंगे ना, ये इसका जो है एक प्लस पॉइंट होगा आपके पास कि ये इतना ही क्रीमी आपको उसका टेक्सचर मिलेगा। अब मैं इसमें जो है दूध आपने ऐड करना है, ऊपर से आपने थोड़ा सा फासला रख के आपने ऐड करना है ताकि इसका जो क्रीम है वो ऊपर आ जाए। और बिल्कुल गर्म दूध आपने ऐड करना है। ये देखिए, ये देखिए, उसी टाइम आपने इसको एक मिक्स देना है और आपकी जो है क्रीम कॉफ़ी बिल्कुल
रेडी। ये देखिए, ये देखिए, क्रीमी कॉफी की रेडी। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। मेरे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को प्लीज़ लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।